एक समय की बात है। एक जंगल में एक सुंदर मोर रहता था। वह अपनी सुंदरता पर बहुत घमंड करता था। एक दिन उसने एक कोयल को देखा जिसके पंख काले थे। मोर ने कोयल का मजाक उड़ाया और कहा, तुम्हारे पंख तो देखो, कितने बदसूरत हैं। कोयल ने विनम्रता से उत्तर दिया, सुंदरता तो मन की होती है मोर। तुम्हारे पंख भले ही सुंदर हों, लेकिन तुम घमंडी हो। मोर को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने कोयल से माफी मांगी।